तो अगर आप यूट्यूब में कोई गेमिंग चैनल स्टार्ट करने का सोच रहे हो और आपके पास मतलब बहुत ही कम बजट है, मतलब कि बहुत ही कम पैसा है एक पीसी बिल्ड करने को, तो ऐसे में अगर आप Ryzen 3 का 12 मिनट के साथ पीसी बिल्ड करते हो तो क्या आप उस बिल्ड के साथ PUBG मोबाइल को जो स्ट्रीमिंग कर सकते हो विदाउट एनी लैग? लेट्स चेक इट आउट। व्हाट्स अप गाइस, कुशाल हियर और आज की वीडियो में हम लोग टेस्ट करने वाले हैं कि आप Ryzen 3 12 मिनट के साथ स्ट्रीमिंग कर सकते हो या नहीं। और इस वीडियो में हम लोग सिर्फ PUBG मोबाइल को टेस्ट करने वाले हैं, मतलब टेंशन एमुलेटर से। और इस वीडियो में हम लोग PUBG पीसी को टेस्ट नहीं करने वाले हैं क्योंकि वो जो है पहले से ही बहुत अनऑप्टिमाइज गेम है, मतलब कि ऐसे ही उसमें ज़्यादा कोर्स लगता है, मतलब कि ज़्यादा स्ट्रेस लगता है। तो मुझे नहीं लगता है उसको स्ट्रीमिंग के लिए आपको ये वाला प्रोसेसर लेना चाहिए। फिर भी अगर आप जानना चाहते हो कि इस प्रोसेसर के साथ आप PUBG पीसी को जो स्ट्रीमिंग कर सकते हो या नहीं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और अगर हम लोग इस वीडियो में 50 लाइक्स हिट करते हैं तो मैं उसके बारे में भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में हम लोग टेस्ट करने वाले हैं कि आप PUBG मोबाइल को Ryzen 3 1200 के साथ स्ट्रीमिंग कर सकते हो या नहीं। सो बिना किसी टाइम वेस्ट के लेट्स गेट स्टार्टेड इनटू द वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी क्या भी कर लो, ऐसे और इंटरेस्टिंग कंटेंट्स के लिए। और अभी चलो एक्चुअल वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे मैं स्ट्रीमिंग के लिए OBS यूज़ कर रहा हूँ, जो कि एक मोस्ट पॉपुलर मतलब स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर है। और इसी के साथ साथ यहाँ पे हम लोग स्ट्रीम लेवल्स को भी यूज़ करने वाले हैं। और स्ट्रीमिंग सेटिंग्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे मैं वीडियो बिटरेट रखा है 36 MBPS का और रेजोल्यूशन रखा है 1080p का, जबकि मेरा मॉनिटर है यहाँ पे 900p का। बट यहाँ पे मैं आउटपुट जो रेजोल्यूशन है वो यहाँ पे 1080p का रखा है। और यहाँ पे हम लोग अप टू 10 मिनट्स तक स्ट्रीमिंग करेंगे और देखेंगे कि कोई CPU बॉटलनेक तो नहीं हो रहा है या फिर मतलब रैम कितना खा रहा है। और जो मेरा PUBG मॉनिटर के सेटिंग्स है वो यहाँ पे सारा का सारा अल्ट्रा पे किया हुआ है 1080p में, क्योंकि मैं यहाँ पे स्ट्रीमिंग नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सारा का सारा जो सेटिंग्स है यहाँ पे मैं HDR पे कर रखा है। और जो यहाँ पे रेजोल्यूशन और क्वालिटी है वो यहाँ पे मैं 1080p का कर रखा है। मेरा सिस्टम स्पेसिफिकेशन का बात किया जाए तो यहाँ पे मैं GTX 1060 यूज़ कर रहा हूँ Ryzen 3 12 मिनट के साथ। और रैम यहाँ पे लगा है 16 GB का। और यहाँ पे रैम का ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये मॉनिटर जो है मतलब उतना ज़्यादा रैम नहीं खाता है, खाली 2 GB या 4 GB से काम चल जाता है अगर आप 1080p में स्ट्रीमिंग कर रहे हो तो। सो नाउ देन स्ट्रीमिंग को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कोई CPU बॉटलनेक हो रहा है या नहीं, या फिर मतलब कोई सर्टेन फ्रेम ड्रॉप्स हो रहा है या नहीं, या फिर मतलब कितना FPS दे रहा है, वो सब हम लोग देख लेते हैं। सो टेक ए चेयर, सिट बैक एंड एंजॉय द शो।
जैसे कि आप देख ही सकते हो कि आप Ryzen 3 के साथ PUBG मोबाइल को जो है बड़े आसानी से स्ट्रीमिंग कर सकते हो अगर आपके पीसी में कोई अच्छा सा ग्राफिक कार्ड लगा हो तो। और यहाँ पे CPU बॉटलनेक का कोई बात ही नहीं, यहाँ पे मतलब बहुत ही स्मूथ स्ट्रीमिंग होता है और यहाँ पे सर्टेन फ्रेम ड्रॉप्स भी देखने को नहीं मिला, मतलब कि यहाँ पे CPU बॉटलनेक नहीं कर रहा है। तो स्टिल अगर आप PUBG मोबाइल स्ट्रीमिंग के लिए Ryzen 3 के साथ पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो आप कर ही सकते हो, मतलब इसमें आपको कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होगा अगर आप 1080p में स्ट्रीमिंग करते हो तो। बट आपको यहाँ पे एक अच्छा सा ग्राफिक कार्ड लगाना पड़ेगा, एटलीस्ट 1050 Ti या फिर RX 560 का ग्राफिक कार्ड जो है काम कर जाएगा। सो दैट वाज प्रीटी मच इट गाइस, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आए और इस वीडियो को पसंद आए तो वीडियो लाइक करना, कमेंट करके बताना कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे क्वालिटी कंटेंट्स के लिए। और मैं आपसे अगले बड़े वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।